सो गाइस कैसे हैं आप सभी लोग। तो भाई हम लोग दोबारा से खेलने वाले अपने इंडियन बाइक ड्राइविंग 3D गेम, जिसमें हम लोग ट्राई करने वाले आप लोग के दिए हुए छोटे से लेकर के बड़े तक के हर एक डिफिकल्ट और इजी चैलेंजेस को। और वैसे मैं बता दूं इजी विजी तो कुछ है नहीं, ऐसे ऐसे आप लोगों ने चैलेंज कमेंट करे ना। मतलब एक बंदा कह रहा है दीवार के ऊपर गाड़ी चलाओ, एक कह रहा उल्टी रैंप पार करके दिखाओ, एक कह रहा टीरेक्स, वो भी 10 टीरेक्स लड़के दिखाओ बिना इनफाइनाइट हेल्थ लगाए। मतलब भाई क्या समझ रखा है भैया को, भाई क्या है। बट चलो कोई बात नहीं, आप लोगों ने चैलेंज दिया। मैं मतलब बहुत टाइम से नोटिस करा था, आप लोग चीट कोड वाली वीडियोस में भी कमेंट करे थे भैया ये चैलेंज करो, ये चैलेंज करो। मैंने चलो ठीक है यार, बहुत टाइम हो भी गया, एक चैलेंज वाली वीडियो बना ही दी जाए, क्योंकि भैया सब्सक्राइबर्स की डिमांड सर आंखों पे। तो इसी बात पर अभी के भी कर दो फटाफट से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब। हम लोग स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को और बढ़ते हैं अपने पहले चैलेंज पे। तो देखो गाइस इसमें लिखा है हेलो स्टील का डिब्बा। वाह दम है तो ये चैलेंज पूरा करके दिखाओ, दिल पे मत ले लेना, मजाक करो। नहीं अरे दिल पे क्यों लूंगा। क्या भाई ऐसा कौन करता भाई है, कुछ भी बोलने कह रहे हो दिल पे मत लेना। बट चलो कोई बात नहीं। चैलेंज है कि फोन को ओपन करके पंच मार कर दिखाओ। सॉरी लास्ट में बोल रहा हूँ, इंडियन बाइक ड्राइविंग 3D में प्लीज मेरा कमेंट भी कर लेना और मेरा नाम भी ले लेना। मेरा नाम तीर्थ है। ओके तीर्थ भाई, मैंने आपका कमेंट ले लिया है और आपका कमेंट भाई एकदम धांसू है। तो देखो हम लोगों को क्या करना है, फोन को हाथ में लिए हुए पंच मारना है। अब मैं समझ गया भाई आपने कौन सा दिमाग लगाया है भाई। मतलब यार देखो अगर मैं पंच मारूंगा पंच हो जाएगा, बट अगर मैं फोन निकालूंगा बाहर, अभी देखना ये फोन तो बाहर आ जा, ये देखो पंच गायब, नहीं मार सकता मैं पंच। बट मेरा नाम है प्रो टारगेट भैया और ऐसी प्रो वाली चीजें करना मेरे लिए बाएं हाथ का खेल है। देखते जाओ ये देखो। अबे भाई बेइज्जती मत कर यार। अबे रुक जा कोई ग्लिच हो गई है। हाँ अब सही है बेइज्जती मत कर भाई प्लीज। आ गया फोन आ गया हाथ में दोस्तों। ये देखो अब देखो मैं पंच मारूंगा, फोन लिए पंच मारू, देखो हाथ में है इसके फोन। अब वो लड़की जो जा रही है निपट जाएगी, देखते जाओ बस। हेलो जी हेलो, एक घूसा भी ले लो। अबे तो घूम गई, मतलब ये तो निकले मार इसकी ऐसी तैसी। एक और एक ही बार में गई आधी हेल्थ, मतलब थोड़ी सी हेल्थ तो ले गई वैसे। अरे मैं वापस कैसे अंदर आ गया, सॉरी कोई गटन बोल रहा हूँ, बटन दब गया भाई। बट कोई बात नहीं, पहला चैलेंज होता है कंप्लीट इसी के साथ एकदम सही तरीके से। तो अब बढ़ते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट चैलेंज पे। तो देखो गाइस इसमें लिखा हुआ है इंडियन बाइक ड्राइविंग 3D चैलेंज, 10 टीरेक्स डायनासोर स्पॉन करके नॉट इनफाइनाइट हेल्थ में सामना करो। डायनासोर का बिना चीट कोड के पिस्टल से मारना। अच्छा पिस्टल यूज कर सकता हूँ मैं, ठीक है भाई ये हुई ना बात। लेकिन एक सेकेंड, सिर्फ पिस्टल यूज कर सकता हूँ भाई, AK-47 यूज नहीं कर सकता मैं भाई। 10 टीरेक्स है, दौड़ा के मारे। लेकिन रुको आपने सारी चीजें तो बोली ठीक है, मैं स्पीड वाला तो वो कर ही सकता हूँ ना चीट कोड। मतलब मैं अपनी स्पीड बढ़ा लूंगा भाई, वरना तुरंत लोग पीट देंगे। इतना तो मैं दिमाग लगा ही सकता हूँ भाई, इसके लिए बुरा मत मानना ठीक है ना। अब रुको एक काम करते फटाफट से 10 टीरेक्स बुलाते हैं। 1 2 3 भाई कितने बड़े ये, 4 5 6 7 8 9 और ये आखिरी 10। चलो बेटे सेल्फी ले रहे। अब निकालते हैं पिस्तल, ये ले पिस्तल और दूर वाले को पहले मारूंगा। ओए ये तो एक बार में पास आ रहा है। अबे नहीं, भाग बेटे भाग। अबे पिस्तल छोड़, इसको छोड़। अब ये किसी ने नहीं देखा भाई, देखा ही नहीं मैंने। रुको यार दोस्तों 1 मिनट रुक जाओ बस, दोबारा से इसको ट्राई करते हैं। 5 minutes later. ओके गाइस तो मैंने बुला लिया भाई टोटल 10 टीरेक्स को, लेकिन इस बार मैंने थोड़ा सा ना दिमाग लगाया। दिमाग थोड़ा ही लगाया क्योंकि बाकी सब उधर पहुंच गए। मैंने ही सोचा कि अगर मैं इस दीवार के पीछे करूंगा तो मारने तो आ नहीं पाएंगे यहाँ पे, तो यहाँ से मैं इनको एक बार में निपटा सकता हूँ। देखना है ये देखो। अरे मेरे से ज्यादा दिमाग किसके अंदर है भाई। रुको एक दिमाग और लगाते, लेकिन इस बार मैं 10 टीरेक्स को नहीं बुलाऊंगा, पहले मैं एक को बुलाता हूँ। मारना तो मुझे वैसे भी एक करके ही है ना। एक पहले देख लेता हूँ ये चीज मेरा दिमाग लग पा रहा है कि नहीं लग पा रहा है, फिर मैं देखता हूँ आगे क्या करना है। तो देखो दोस्तों सबसे पहले तो मैं काम करता हूँ, यहाँ पर मंगाता हूँ टीरेक्स, ये लो टीरेक्स। अब मैं लगाऊंगा सुपर जंप। ये बेटा आके दुनिया में भी ये गिर ले बेटा, इधर आजा बेटा। अबे इधर आ भाई। हाँ अब ठीक है, यहाँ से तो ये नहीं आ पाएगा। ये ले भाई मैंने दिमाग तो बढ़िया लगाया। ओए ये कहाँ तक आ गया। ओबे ये छत पे भी आ गया। सॉरी दोस्तों मैं कुछ नहीं कर सकता भाई, या तो मैं हेलीकॉप्टर में बैठूं, लेकिन वहाँ से गोली चल नहीं पाएगी, दिमाग लगाना पड़ेगा। छोड़ भाई छोड़ दे। ये बहुत खतरनाक चैलेंज दे दिया है भाई। मतलब डायनासोर रुकने का नाम ही नहीं ले रहा, कहीं पे भी चढ़ जा रहा भाई। एक पहला चैलेंज था जो इतना इजी था, मैं सोचा भाई सबको हल्के में ले लिया मैंने। दूसरा भाई क्या सोच के दिया है चैलेंज, वो कहीं पे भी आ जा रहा है यार।
पर चलो ठीक है, इसके लिए कोई आइडिया हो तो बताना, नेक्स्ट टाइम इसको दोबारा से लेकर के इस चैलेंज को कंप्लीट करेंगे और प्रो बन के दिखाएंगे। बाकी हम लोग बढ़ते हुए अपने थर्ड चैलेंज पे। इसमें लिखा है पहले जो आपने इंडियन बाइक ड्राइविंग 3D की वीडियो बनाई थी उसमें आपने कहा था कि एक मुझे चैलेंज देना, और मैं आपको चैलेंज दे रहा हूँ कि आप मेगा रैम जो पहले से इंडियन बाइक में आता है उसके नीचे से ऊपर किसी गाड़ी को चलाकर दिखाओ। ओके, मैं चैलेंज देता हूँ आप कभी ये कर नहीं सकते हो। अगर आपने कर दिया तो आप प्रो हो, वरना आप नूब हो। क्या बात कर रहे हो? अगर मैंने कर दिया तो आपको पूरे 100 लोगों से आपके टारगेट भैया का चैनल को सब्सक्राइब कराना पड़ेगा। बताओ क्या कहते हो? चैलेंज एक्सेप्टेड? ठीक है, आ जाओ फिर यहाँ से निकलते, पहले मेगा रैम पे चलते हैं। ओके दोस्तों, तो ये आ गए हम लोग मेगा रैम पे। वाह, पहली बार मैं देख रहा हूँ बुलेट खड़ी है यहाँ पर, वो भी ब्लैक कलर की भाई। बट उससे पहले रुको, इनफाइनाइट हेल्थ लगा लेता हूँ मैं। ये लो, उसके बाद इसकी थोड़ी ज्यादा तारीफ करेंगे। मतलब अभी तारीफ करना ठीक नहीं। अरे भाई, बुलेट पे थोड़ा ही अजीब नहीं लग रहा है? चलो ठीक है, जो भी लग रहा है। हम लोगों को मेन इधर से नीचे उतरना है आराम से। ये बेटे ओके। ओ भाई, ये क्या कौन से झटके खा रहा है भाई? ये बट जेन्युइनली भाई जितना ये आसान दिख रहा भाई, मैंने सोचा भी नहीं था यार। बच गया भाई, फर्स्ट टाइम। सही हो गया भाई। मतलब मैंने कितनी गाड़ियों से इससे नीचे उतरने का ट्राई करा, पक्की बात है कभी मैं भिड़ जाता था, कभी कुछ जा रहा, इधर मैं सीधे चला आया। पहली बार बिना कुछ भिड़े हुए सीधे आकर के एक बार में लैंड कर गया नीचे भाई। ये सही हुआ यार। अब रुको, काम करते, इसी गाड़ी को लेके चलूं क्या ऊपर? आओ ट्राई करता हूँ भाई। गाड़ी में सच में वजन है यार, ये फील होता है इसको चलाने पे। ऐसा लग रहा था कि यहाँ कुछ वजनदार गाड़ी चल रही है, और साउंड इसका क्या तगड़ा है भाई। बाकी ये है कि जिसने ये चैलेंज दिया है दिमाग बहुत तगड़ा लगाए हो भाई। यहाँ से ऊंचाई बढ़ती जा रही, कैसे मैं ऊपर तक पहुंचूंगा उधर पे? बट कोई नहीं, मैं भी थोड़ा सा दिमाग लगाऊंगा अभी। रुक जाओ, बताता हूँ कैसे। पहले मैं यहाँ पे चलूंगा, ऐसे जाऊंगा, जंप मारूंगा, ऐसे जाऊंगा। ठीक है, आपका दिमाग ही ज्यादा तेज है, लेकिन कोई बात नहीं, एक बार फिर से ट्राई करेंगे। इस बार एक एक करके, ठीक है? थोड़ी थोड़ी दूर जाएंगे, जंप मारते जाएंगे। ये बुलेट भी स्टंट मारती है भाई। ये ओए ओए ओए, शिट, वो प्रेस करना था, इसको कहाँ प्रेस कर दिया भाई। रुको, एक काम करते, बुलेट छोड़ो, हटा, साइकिल से जाएंगे हम लोग भाई। अरे रुको भाई रुको, साइकिल वाइकल साइड करो भैया, शॉपिंग कार्ट लेते हैं ना भाई, वो सबसे बेस्ट है। आ जाओ भैया, बैठो बैठो हो, चलो आराम चलना भाई। ओए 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 भाई, ओए ये तो एक बार में पूरा पार कर जाएगा भाई। भाई इसी के ऊपर आइयो प्लीज प्लीज भाई, प्लीज आजा आजा। अबे भाई पागल भाई यार, ये क्या करता रहता भाई पगला? गिरा कब और चिल्ला कब रहा है भाई? लेकिन सही था यार, इससे हम लोग कर सकते हैं ये चीज। लेकिन रैंप गई कहाँ? ये रही है। ये तो मैं यहीं से भी जंप मार सकता हूँ ना वैसे। रुको, एक मार के देखता हूँ जंप। ओए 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 भाई, सही बता रहा हूँ, मजाक से हट के भाई। ये शॉपिंग कार्ट ना एक बार में बहुत तगड़ी जंप मारती है, बट बैलेंस नहीं होती है भाई। कहाँ जंप मारा, कहाँ आगे गिर रही, देखो। फिर गिरेगी, फिर गिरेगी, फिर गिरेगी। रुको यार दोस्तों, फिर से वहाँ चल के फिर आप लोगों से मिलते हैं। 2 minutes later. चलो भैया, दोबारा से ट्राई करते हैं भाई। पहले थोड़ा इसको सही से बैलेंस कर लेता हूँ। इतनी भी क्या बैलेंसिंग भाई। चल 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 चल, ये ले बेटे। अरे प्लीज प्लीज प्लीज, इसके ऊपर कूद जा भाई। भाई दिमाग खराब कर रहा, सही बता रहा हूँ मैं। ये गया। अबे अरे भाई यार, तू कैसे मैं इसको ट्राई करूं, मुझे समझ ही नहीं आ रहा। देखो शॉपिंग कार्ट भी उल्टी हो गई अब आज। बस भाई ये जुबा केसरी का देखो। अबे भाई मैं इसको चलाऊंगा कैसे? मुंडी नीचे कर लिया इसने। ये देखो, वाह पानी, वाह एड़ा है भाई, सही में एड़ा है। हटा यार इसको, छोड़ो यार, मैं बढ़ रहा हूँ दूसरे चैलेंज पे भाई। देखो मैं चैलेंज कर रहा हूँ सारे के सारे, ठीक है? बट आपने दिमाग बहुत ज्यादा तगड़ा लगाया, जिस वजह से मैं भी कोशिश अच्छी कर रहा हूँ। मैं भी दिमाग लगा रहा हूँ, बट वो बीट नहीं कर पा रहा भाई। लेकिन रुको, अभी मेरे दिमाग में दिमाग लगाते लगाते एक दिमाग आया है कि क्यों ना मैं इसके अंदर दिमाग लगाते हुए साइकिल यूज करूँ। एक मिनट रुक जाओ, मान लो भाई उससे काम बन जाए यार। एक बार ट्राई करने में क्या ही जा रहा है कि नहीं? साइकिल ही नहीं आ रही है यार, मतलब साइकिल तो आ रही है, इससे बैठने का ऑप्शन नहीं आ रहा है यार। चलो आ गया, बढ़िया। चलो भैया, ए नहीं तो हाँ ये सही है मेरे ख्याल से, इससे काम बन सकता है अपना। बहुत हल्के हल्के जंप मार रही है, अब देखते हैं बनता नहीं बनता, वो तो पता चलेगा आगे। ओके, अरे भाई वैसे मैं चाहूँ तो अभी भी हवर बाइक से कर सकता हूँ, क्योंकि वो भी एक तरह से गाड़ी है, उससे काम बन तो सकता है अपना। लेकिन वो एक तरह से चीटिंग हो जाएगी भाई। ओह आराम से भाई, हो गया।
मैं थोड़ा सा और बैक लेकर के अच्छी स्पीड लेके चलूंगा। चल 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 ट्राई कर लिया, पूरा दिमाग लगा, नहीं हो रहा, कोई बात नहीं। अब बढ़ते अपने नेक्स्ट चैलेंज पे। इसमें लिखा हुआ है, बाकी किसी को पता हो तो बता देना, ठीक है। टाइड वी आर चैलेंज। अब चलती हुई ट्रेन में, गेम की चलती हुई ट्रेन में आप अपडेट हुए जंप नहीं मारे तो बताओ कभी भी ऊंचाई पर होंगे, और जब खड़े नहीं हो सकते ट्रेन पर जंप मारोगे तो गिर जाओगे। अगर आप खड़े हो गए तो आप हैकर टारगेट भैया बन जाओगे। क्या मतलब था इसका? पहले मैं गेम में आता हूँ, फिर मतलब समझ के फिर गेम को स्टार्ट करता हूँ, आई मीन चैलेंज को स्टार्ट करता हूँ। A few moments later. हो गया गाइस, तो मैंने पूरा का पूरा कमेंट समझ लिया है और एक दो चीजें भी सेट कर ली। अब सीधे निकलते रेलवे स्टेशन के लिए, और मैंने शायद गाड़ी थोड़ी सी गलत चूज कर ली है, बहुत स्लो चल रही है। अबे भाई ट्रैक्टर थोड़ी ना चला रहा हूँ भाई, ले बैठे। हाँ बाकी कमेंट में देखो ये है कि हम लोगों को चलती ट्रेन के ऊपर चढ़ के दिखाना है। बाकी मुझे पता है ये चीज पॉसिबल है नहीं, बट कोई बात नहीं, हम लोग पॉसिबल बनाने का जरूर ट्राई करेंगे। ओए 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 ओए, आराम से ओए। हाँ ठीक है। तो भाई मेरे दिमाग में कुछ आइडिया है, मैंने 2-3 चीजें सेट करी इसके अंदर। लाइक मैंने इन्फिनिट हेल्थ पहले लगा ली, सुपर जंप लगा लिया है, क्योंकि सुपर जंप लगाने के बाद शायद ये काम कर सकता है, क्योंकि जब हम लोग सुपर जंप लगाते तभी ये रुकी हुई ट्रेन पे खड़ा हो पाता। अगर ऐसा मैं नॉर्मली खड़े होने का ट्राई करूँ, पॉसिबल ही नहीं है, करंट वरंट लग के नीचे गिर जाता है। बाकी चलो गाड़ी अपनी यहाँ पर आ चुकी है, अब यहाँ से उतरते हैं, ट्रेन के आने का वेट करते हैं। वेट क्या करते हैं, ट्रेन को आने दो। हम लोग फुल स्पीड में चलती हुई ट्रेन के ऊपर मैंने सुपर जंप तो लगाई रखी, बस चढ़ने का ट्राई करते हैं, ठीक है। उस पर खड़े होकर दिखाना है ना, चलो देख लेते हैं भाई, देख लेते हैं। अरे आराम से चल बेटे चल। ये तो अच्छा भाई यहाँ पर फेंसेस लगे, वरना सोचो यहाँ पर डायनासोर घूम रहे होते हैं। एक इस जंगल के डायनासोर है जो इसके अंदर रहते हैं, और एक अभी जो चैलेंज वाला डायनासोर मैंने बुलाया था, मेरे को परेशान कर रहा था भाई। ये मारी मैंने जंप, ओए ओए ओए, बस बस बस। अरे ओए ओए, मैं खड़ा तो हो गया इसके ऊपर, लेकिन गिर गया भाई। खड़े हो गए तो इसके ऊपर, लेकिन ट्रेन निकल गई भाई। क्या था ये? सही था, लेकिन यार अगर ट्रेन अगर रुक गई है तब तो मैं खड़ा हो ही सकता हूँ। अगर ट्रेन चल रही है तो पॉसिबल नहीं है भाई, वो मैं समझ रहा हूँ। रुको एक काम और करते हैं, ट्रेन के आगे एकदम जाकर के ऊपर चढ़ जाता है, ठीक है। उसका ट्रेन को स्टार्ट करते हैं, फिर देखते क्या होता है। ट्रेन के साथ साथ ये बंदा चलता है या फिर वहीं खड़े होकर गिर जाता है। अभी देखता हूँ, रुक जाओ। अबे ये सही से चला। क्या है भाई? हाँ ठीक है, चलो ये बढ़िया है, यही रहते। चलो अब ट्रेन को स्टार्ट करते भाई। अरे भाई देखो भाई, कुछ नहीं कर सकते इसमें, मैं फोन हटाया। ये देखो ट्रेन भाग रही, बस मैं ऐसे करके खड़े हो सकता हूँ। मैं इसके साथ अगर भागता रहूँ तो तब कोई दिक्कत नहीं है। ओए स्पीड बढ़ेगी तो दिक्कत हो जाएगी, स्पीड बढ़ेगी दिक्कत हो जाएगी, दिक्कत हो जाएगी, दिक्कत हो जाएगी, दिक्कत हो जाएगी। अब इसको कोई नहीं रोक सकता। अबे यार पूरा गिरा के जाएगी ट्रेन। छोड़ो यार, जब रुकना ही नहीं है तो क्या फायदा। अरे ठीक है, चैलेंज एक्सेप्ट हो गया भाई, ठीक है। अब जैसे भी हुआ हो गया। बाकी आपने दिया ही ऐसा चैलेंज जो पॉसिबल ही नहीं, तो मैं क्या कर सकता हूँ भाई, बताओ क्या कर सकता हूँ। बट हाँ अभी और भी क्रेजी चैलेंजेस बचे हुए, उनको चलो ट्राई करते हैं। तो गाइस इसमें लिखा हुआ है प्रो टारगेट भाई, अगली वीडियो चैलेंज की लाना। ओके मेरे भाई, आपकी डिमांड पूरी हुई। और फ्रैंकलिन के घर की दीवार है ना बाहर वाली, उस पर बाइक पूरी चला कर दिखाओ, आपको चैलेंज है। अच्छा यही चैलेंज था भाई। रुको एक काम करते, घर तक फ्रेम कट करके वापस ले आते। नहीं करना चाहिए, इनफाइनाइट हेल्थ सब लगी थी भाई, कोई बात नहीं। ओके दोस्तों, तो हम लोग घर के अंदर आ चुके हैं। यहाँ पर एक काम करते हैं, फटाक से कोई मंगाते हैं बाइक। वैसे देखो मुझे पता है ये चैलेंज इतना आसान है नहीं जितना देखने में और पढ़ने में लग रहा है, बट कोई ना, हम लोग ट्राई करेंगे भाई। सबसे पहले तो एक काम करते हैं, ऐसी जगह पे चलते हैं जहाँ से भाई हम लोग की बाइक गिरे ना, प्रॉपर जगह पे आ जाए वो। मैंने बाइक भी कौन सी लिया यार, एकदम सुपर फास्ट वाली, पगला जाती भाई। रुको अबे ये ना करो भाई, बाइक इतनी ऊंचा नहीं उछलेगी क्या? ओ भाई ओए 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 ओए, चढ़ जा भाई। ये चढ़ नहीं रहा ये। ओए भाई नहीं चढ़ा, रुक जाओ, कोई बात नहीं। यहाँ से तो ऊंची दीवार है ना, इधर से अंदर, मतलब घर के अंदर हम लोग की ऊंची दीवार है। ऊंची दीवार क्या है, ये ऊंचा है, तो यहाँ से चढ़ने की ट्राई करते हैं। सॉरी, कहाँ जा रहे हो? अरे रुको यार, तुम्हारा अलग ही चल रहा होता है। आ इधर, जंप करानी किससे रहा हूँ मैं। मैं इसको पीट दूंगा भाई। क्यों ऐसा क्यों कर रहा भाई तू? चढ़ना भाई। रुको, ये ऐसे नहीं चढ़ेगा, हटा इसको। साइकिल मंगाते दोस्तों, वो ज्यादा सही रहेगा भाई। साइकिल तब भी आराम से चढ़ जाती है यार, ये बहुत झंझट दे रही है, बट कोई नहीं, अब देखते हैं भैया। हाँ ये लग रहा है चढ़ जाएगी। आजा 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 बेटी। ओए भाई यार, यहाँ से पोजीशनिंग तो इसी की सेट बनेगी। गाइस यार रुको, एक काम करते हैं, इसमें भाई प्रॉप लगाते हैं। वो जो स्लोप वाले प्रॉप होते हैं उसको लगा देंगे भाई, उससे हम लोग चढ़ सकते हैं। क्योंकि भाई मुझे जहाँ तक लग रहा है इससे पॉसिबल तो नहीं है। देखो मैं कितना भी ट्राई करूंगा नहीं हो रहा है। चल नहीं होगा, कोई बात नहीं, रुक जाओ 1 मिनट में आप लोगों से मिलता हूँ प्रॉप लगा करके।
minutes later. देखो गाइस, ये रहा अपना प्रॉप जो हम लोगों को यहाँ पर सेट करना है। एक मिनट रुको जरा, हम पहले इधर पे आए। हाँ ठीक है। अबे पगला, मैं ही इतनी गलत जगह पे आ रखा हूँ, क्या बताऊँ मैं। हाँ ठीक है। ओके दोस्तों, तो ये हो चुका अपना सेट। अब एक काम करते हैं, इसका एक और कॉपी बना लेते हैं ताकि हम लोगों को थोड़ा सा अच्छा स्पेस मिल जाए हम लोगों को। बस ठीक है। अब इसको हटाते हैं यहाँ से। बाइक इसको भी हटाना पड़ेगा ना, रुक जाओ। बड़ी झंझट है भाई, बट इस तरह से हम लोग चैलेंज कंप्लीट कर सकते हैं दोस्तों, क्योंकि ऐसा कहीं पे भी रूल्स एंड रेगुलेशंस, टर्म्स एंड कंडीशंस में लिखा नहीं था कि आप ऐसा नहीं कर सकते। तो हम ऐसा कर सकते हैं क्योंकि हम हैं चीटर भैया। मजाक कर रहा हूँ दोस्तों। आराम से भाई, जिसके ऊपर ना चढ़ पाए तो गधा है तू। गधा ही है ये। सोचो कितना गंदा लगेगा भाई, फ्रैंकलिन गधा। अबे चढ़ जाना भाई। मैं इसको क्या बोलूं भाई यार, इसके लिए इतना कर दिया कि इधर से नहीं चढ़ेगा ये, कि चढ़ेगा तो अंदर से ही। चलो दोस्तों, बस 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 बस। ओके ओके, सेट हो गया, सेट हो गया भाई, सेट हो गया। अब बस गिरना नहीं है भाई। दीवार पे साइकिल चलानी है। हाँ दीवार पे। पागल पागल, कहाँ गया, कहाँ गया बेड़े, तू कहाँ जा रहा है भाई। लेकिन रुको, अब मुझे आत्मविश्वास आ चुका है कि ये हो जाएगा। अब रुको एक मिनट जरा, इसके ऊपर चढ़ के मिलता हूँ मैं। A few moments later. चलो दोस्तों, हम लोग दोबारा से इसके ऊपर आ गए भाई। अब आराम से चलते भाई। इस बार मेरे को साइकिल गिरानी नहीं, पक्की बात है। ओए जंप नहीं मारना। अबे भाई नहीं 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 नहीं। बस बस बस, अब सही है, अब सही है। अबे भाई क्यों उधर आ रहा, उधर चल रहा भाई। एक तो हवे में रोक रहा भाई, लेकिन साइकिल चल रही, साइकिल चल रही भाई। अबे तू क्यों चिल्ला रही है। उसके चलाने की वजह से डिस्ट्रैक्शन हो रहा है। साइकिल दीवार के ऊपर चलाई थी, बस चल गई। ठीक है ठीक है भाई। देखो जनरली ये बहुत ही ज्यादा टफ चैलेंज है। बस दीवार के ऊपर साइकिल चलाई थी, मैंने चला दी क्योंकि मुझे पता है आगे अगर मैं वहां से मोड़ने की ट्राई करूंगा, नहीं मोड़ सकता, नहीं मोड़ सकता। मेरे को हर जगह पर ऐसे ये जो फुट स्टेप्स मैंने बना रखे हैं ना, वो बनाने पड़ेंगे। बट चैलेंज कंप्लीटेड है भाई, ये मानना पड़ेगा। ठीक है, तो चलो अब इसी के साथ बढ़ते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट चैलेंज पे, जो की होने वाला भाई आज की वीडियो का लास्ट चैलेंज। तो इसमें लिखा हुआ भैया हेलो हेलो मेरे भाई, मेरा ये वाला कॉमेंट ले लो। ओके मेरे भाई, बाय द वे वो आपको बफेलो बोलने वाला कॉमेंट, अच्छा बफेलो बोलने वाले कमेंट के लिए दिल से सॉरी। अरे कोई नहीं मेरे भाई, बोलो बोलो। मैं बुफेलो, आप भी बुफेलो। मजाक कर रहा हूँ दोस्तों। अरे आप बोलो यार, बिंदास बोलो। और मान गया आपको 1 मिनट में 137 व्यूज। अरे थैंक यू सो मच मेरे भाई। बाकी यार इसी बात पर और भी वीडियोस देखो, इतनी प्यारी प्यारी वीडियोस में लेकर के आ रहा हूँ भाई। बहुत मेहनत कर रहा हूँ इन वीडियोस को बनाने में। प्लीज देखो और कमेंट करके बताओ कि कैसे लग रही वीडियोस, और नई वीडियोस कौन से बनाई चाहिए वो भी कमेंट करके बताओ। इसका लिखा वाओ, थैंक यू। और मेरे पास उससे भी तगड़ा वाला चैलेंज है। ओके, स्टेप 1, गो इन IBD 3D प्लगइन ऐप, क्लिक ऑन RGS मोड, कॉपी द थर्ड चैलेंज, यूजी गेमर करके है। ठीक है, गो इन IBD गेम, पेस्ट इन योर गेम फोन इंटरनेट, कंप्लीट द चैलेंज विद 900 चीट कोड बाइक विदाउट इन्फिनिटी हेल्थ एंड फास्ट रन। ओके ठीक है, 9000 वाला चीट कोड है। ओ सॉरी 900 बोले 9000, ठीक है। कंप्लीट द चैलेंज इन 3 मिनट 30 सेकंड्स। ओके, और बिना 2 बार से ज्यादा गिरे तो आप इंडियन बाइक के बेस्ट गेमर कहलाओगे। प्लीज टेक माय कमेंट, दिस इज माय सेकंड कमेंट एंड माय फर्स्ट कमेंट वाज द 1 मिनट 30 सेकंड्स कमेंट इन योर चैलेंज वीडियो। आई एम योर बिग यानी कि बड़ा फैन। प्लीज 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 टेक माय कमेंट। आई लव यू, इनफाइनाइट हर्ट्स। और वीडियो थोड़े लंबे बनाओ, मैक्सिमम आप अपने वीडियोस में 3 से 4 कमेंट्स लेते हो। और ओल्ड इंट्रो को वापस ले आओ प्लीज। और चाहे स्कूल पर रनअवे में कोई अपडेट आए या ना आए, आपको फिशरमैन की मिस्ट्री का पता लगाना होगा आपको। और प्लीज नेक्स्ट वीडियो स्कूल बाय रनअवे इंडियन बाइक ट्रेन 3D की ही लाना प्लीज। बिग फैन फ्रॉम पटना बिहार। अरे मेरे भाई थका दिया भाई, थैंक यू सो मच मेरे भाई। बहुत प्यारा कमेंट करा आपने। और स्कूल बाय रनअवे के ऊपर मैं भी सोच रहा था कोई वीडियो लाई जाए यार, बहुत टाइम हो गया है वीडियो नहीं आई है। बट देखता हूँ अगर आप लोग इस वीडियो के नीचे कमेंट करते हो भर भर के स्कूल बाय रनअवे के लिए, तो भाई मैं जरूर उसके ऊपर एक वीडियो बनाऊंगा। मैं प्लान करो पक्की बात है, मैं आज या कल में जैसे वीडियो अपलोड होगी उसके तुरंत बाद आप लोग कमेंट भर देना, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो आ जाएगी। बाकी चलो एक काम करते हैं, फटाफट से सीधे चलते हैं प्लगइन के अंदर, वहां से पेस्ट करके इस गेम के अंदर कॉपी कर लेते हैं उस रैम कोड। ओके गाइस, तो सारी की सारी चीजें मैंने सेट कर ली है और ये रही भाई वाली रैम। ठीक है, यहाँ पर मंगाते हैं 9000 वाली बाइक। भाई यही बाइक मिली थी। इसके पीछे वो दूध वाले बल्टियां डब्बे भी बांध दो, है उसको भी चलवा दो साथ में। अबे यार स्प्लेंडर, अब एक काम करते हैं, पहले बाइक को सीधा करते हैं और 3.5 मिनट का टाइमर लगा करके इस चैलेंज को पूरा करते हैं भाई। ओके गाइस, तो देख लो मैंने टाइमर लगा दिया भाई। अब इसको स्टार्ट करते हैं। वैसे आप लोगों को उल्टा दिख रहा होगा ये, बाकी कोई बात नहीं, सीधा ही है। 1 2 3 भागो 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 भागो, ज्यादा ना भागो, ज्यादा ना भागो, ज्यादा ना भागो। अबे जंप मारना पड़ेगा क्या? भाई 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 रुको यहाँ रुकना पड़ेगा मेरे को। और 2 बार से ज्यादा मुझे आउट भी नहीं होना। रुको रुको, मैं एक काम करता हूँ, इसको सीधा कर लेता हूँ। चल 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 चल। अबे फिर से मुझे मंगाना पड़ेगा। रुक जाओ, फिर से टाइमर लगाता हूँ। पहले आउट हो गया भाई, 2 बार से आउट नहीं होना भाई। भाई समझ करो यार। चलो गाइस, गाड़ी अपनी आ चुकी भाई। इस बार मैं ज्यादा जल्दबाजी नहीं करूंगा।
बाकी टाइमर भाई स्टार्ट कर दिया मैंने। चलो चल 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 चल। ओए बेटा भाई पगला है क्या? क्या अरे भाई ये धोखे से हुआ, धोखे से हुआ। ओके गाइस, तो मैंने दोबारा से भाई टाइमर स्टार्ट कर दिया है। अब आराम आराम से चलते हैं भाई, झंझट नहीं चाहिए मेरे को। आराम से बेटे, ये गाड़ी बहुत लहरा रही है भाई। यहाँ फैलेगी क्या? वैसे फैलनी तो नहीं चाहिए, बट मैं सोच रहा हूँ रिस्क क्यों ही लूँ। आराम से आराम से आराम से चलो बेटे। अरे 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 बच गया भाई, बहुत सही। जंप जंप, बस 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 बस। आगे भी जंप मारनी पड़ेगी ना। अरे भाई ये पानी के अंदर क्यों बनाया रहे हम भाई? अब ठीक है, बनाया तो बनाया। अरे जंप नहीं थी भाई, ये खोखली जंप निकली यार। अबे यार 2 बार में चांसेस ही खत्म हो गए भाई। अब मैं क्या करूं बताओ? अब बताना यार इसका क्या करना है, दोबारा से करना है या नहीं? वैसे मेरे ख्याल से 3 मिनट में कोई भी चैलेंज पूरा नहीं कर पाता भाई। जिस स्पीड से चीजें चल रही है, तो मुझे चैलेंज के बारे में ज्यादा, आई मीन इस रैंप के बारे में ज्यादा कुछ पता भी नहीं है, तो थोड़ा मुश्किल तो होएगा ये। बाकी चलो ठीक है, इसी के साथ आज की इस चैलेंज वाली वीडियो करते हैं पर। अभी बहुत सारे चैलेंजेस बाकी है, तो कमेंट करके बताओ, तो मैं उसको नेक्स्ट वीडियो में जरूर ट्राई करूंगा, ठीक है? क्योंकि चैलेंजेस वाली वीडियो होती बहुत ज्यादा क्रेजी, ये बात तो है। आगे चलो, वीडियो कैसे लगी कमेंट करके जो बताना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को दबा लेना। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। बाय बाय, टेक केयर।